अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शाहनवाज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। सनम भाई की बकरियां जो अभी कुछ सेल हो गई हैं और कुछ खड़ी हैं। तकरीबन 11 बकरियां थी मक्खी चीने में और पट्ठे वगैरह थी। उनमें से 11 में से ये अभी 5-6 तकरीबन रह गई हैं। उनमें कुछ बच्चों वाली हैं और 2 जो हैं मेरे ख्याल में बगैर बच्चों के। वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब के चैनल वाजिद अली गॉड फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही मैंने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। फेसबुक का पेज वाजिद अली गॉड फार्म है, उसे भी फॉलो करें। ग्रुप भी बनाया हुआ है वाजिद अली गॉड फार्म के नाम से, बकरी फार्म साहिवाल के नाम से ग्रुप है, उसे भी ज्वाइन करें। अच्छे खूबसूरत जानवरों की इंशाल्लाह वीडियो मिलती रहेगी। तो एक एक का रेट लेंगे, पूरी लाट जो है उसका भी रेट लेंगे लास्ट में। तो वीडियो एंड तक देखिए, इंशाल्लाह ज़रूर मज़ा आने वाला है। लास्ट में जो पूरी लाट का जो रेट है ना कुत्ते के हिसाब से वो पूछेंगे सनम भाई से। तो चलिए वीडियो करते हैं जी स्टार्ट। जी सनम भाई की हाल ने? अच्छा, बाकी सारियां सेल हो गई हैं? 6 खड़ियां ने। ए जी खड़ी नंबर 1 ते थले 2 मादियां ने। अच्छा, एक नार एक मादी है। थले रखी, ये चेक करें जी, एक नारा और एक मादी है। कितनी उम्र है इनकी? 10 से 12 दिन के हैं। सनम भाई बकरी के नीचे दूध कितना है? बच्चों को पिलाकर 1.5 किलो निकालते हैं। मुंह से क्या है बकरी? 6 दांत है, दूसरा सुआ है। रेट क्या करेंगे इसका? 1,20 रेट है। अगर कोई ले तो 95,000। इसमें और गुंजाइश हो जाएगी? 90,000 की होगी। नंबर बताएं। 0316 39 18 135 है। माशाल्लाह ये आपको चेक करवाते हैं। बैक से इसका सन चढ़ा आप चेक कर लें। माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़ है। बाकी आपको सनम भाई से करना है जी रब्ता। नंबर मेरा भी नोट कर लें, 0336 98 101। नंबर 1 पर आपको दिखा रहे हैं जी मक्खी चीना में खूबसूरत चीज़ है, एक नार एक मादी के साथ। जी सनम भाई, एक नार और एक मादी है। इनकी एज क्या है? 2 से 2.5 महीने। 2 से 2.5 महीने के। ठीक हो गया। बकरी मुंह से क्या है? 8 दांत है। सुआ कौन सा? ये सुई है, दूसरा है। अच्छा, इनमें नर कौन सा और मादी कौन सा? ये वाली मादी है। हाँ, ये फ्रंट वाली मादी है। ये वाला जो है ये नर है। ठीक है, ये चेक करेंगे। 2-2.5 महीने बकरी का झोला उतारे। दूध कितना बकरी के नीचे? बच्चे है, पींदे नहीं निकालते आप? कोई नहीं। चले दिखाएं। ये जी इसका पंचड़ा चेक कर सकते हैं जी। माशाल्लाह बच्चे ही दूध पीते हैं क्योंकि काफ़ी बड़े हो गए। ठीक हो गया। सनम भाई क्या रेट कर रहे हैं इसका? रेट 1,10,000। 1,10 है। प्यार मोहब्बत कितनी है इसमें? 1 लाख की। इसमें और गुंजाइश हो जाएगी? हो जाएगी। दूसरी साइड करें, इसको चलाएं। नंबर 2 पर आपको दिखा रहे हैं 2 बच्चों वाली 2.5 महीने के बच्चे हैं। बकरी आपके सामने है, ये चेक करें। छोड़ दे, छोड़ दे। नंबर 2 पर जी सनम भाई। नंबर 3 पर ये मादी है। इसकी क्या एज है? महीने 1.5। अच्छा, महीने 1.5 की है। बकरी मुंह से क्या है? 6 दांत। सुबह कौन सा सुई है? दूसरा। क्या रेट करेंगे? रेट 95,000। अच्छा सनम भाई, मुंह से क्या बता रहे थे? 6 दांत। 6 दांत। सुबह कौन सा है? दूसरा। दूध कितना है बकरी के नीचे? दूध 3 से 4 लीटर है। दिखाएं। ये जी इसका थन चल चेक करें। 3 से 4 लीटर गारंटी शुदा है? गारंटी शुदा। ठीक हो गया जी। सनम भाई क्या रेट कर रहे हैं? रेट 1 लाख रुपए। 1 लाख है। प्यार मोहब्बत कितनी है? 95,000। और मजीद गुंजाइश? नंबर बताएं। 0316 39 18 135। जी सनम भाई, नंबर 4 पे। इसका क्या सीन है? इसके नीचे क्या है? ये मादी है, नर सेल कर। मादी है, नर सेल कर दिया। ये मादी कितनी एज की है? 20 से 25 दिन की है। ठीक हो गया। छोड़ दे, छोड़ दे। ये चेक करेंगे। बाकी ये बकरी है। बकरी मुंह से क्या है? 6 दांत है। सुआ कौन सा सोई है? तीसरा सुआ है। अच्छा, इसका झोला उतारें। दूध कितना है बकरी के नीचे? 3 लीटर गारंटी शुदा है? चेक करें इसका। ठीक हो गया। बाकी ये फ्रंट से आपको चेक करवाते हैं। इसका रेट क्या करेंगे? 1,10,000 रुपये रेट। प्यार मोहब्बत कितनी है इसमें? प्यार मोहब्बत का तो 95,000। 95,000 की। इसमें और गुंजाइश? प्यार मोहब्बत। अच्छा,
गुंजाइश और नहीं है इसमें? कार में सब कुछ तेरे साथ। ठीक है, चलाएं फिर इसको। ये जी चेक करें, माशाल्लाह। जी सनम भाई, दूध वाली इसके बच्चे बच्चे सेल कर दिए। दूध कितना है इस वक्त इसके नीचे? 2.5-3 लीटर। 2.5 से 3 लीटर है। ठीक हो गया। पीछे से ये निकालें ना थोड़ा सा, ये जी बैक से चेक करें। मुंह से क्या है? 6 दांत तक। सुबह कौन सा सूई? रेट क्या कर रहे हैं इसके? 85,000। हाइट लेंथ चेक करें बकरी की, माशाल्लाह। फाइनल कितने तक होगी? 80,000। इसमें और गुंजाइश हो जाएगी? थोड़ी बहुत नंबर बताएं। 0316 39 39 18 135। चलाएँ इसको आगे। ज़बरदस्त हाइट लेंथ में बकरी है माशाल्लाह, 6 दांत में। अच्छा सनम भाई, लास्ट पर दूध वाली बच्चे सेल कर दिए। अच्छा, दूध कितना है इसके नीचे? 2.5 से 3 लीटर। आगे करें थोड़ा सा, इस पर चलाएँ। ये जी इसका थन चड्डा चेक करें। 2.5 से 3 लीटर है। रेट क्या करेंगे? सुआ कौन सा सुई है? मुंह से क्या है? पहला सुबह सुई है। अच्छा, पहला सुआ सुई है। मुंह से क्या है? 6 की अभी निकाली है। क्या रेट कर रहे हैं इसका? रेट 85,000 करना, 80,000 की दे देंगे। मजीद इसमें गुंजाइश है? थोड़ी बहुत। चले सारी इकट्ठी करें और पुट्ठे के हिसाब से हमें रेट दें। ये जी टोटल 6 बकरियां हैं जी। 6 बकरियों के नीचे बच्चे कितने हैं? 6 बकरियों के नीचे बच्चे कितने बताएं? 6 बच्चे हैं जी। ठीक हो गया सनम भाई, 6 की 6 बकरियां कोई अगर ले, प्यार मोहब्बत वाला रेट बताना है, कितने में देंगे? 80,000। इसमें और गुंजाइश? 2,000 की गुंजाइश और 2 कम 80, 78,000। 78,000 के हिसाब से, पुट्ठे के हिसाब से आपको मिलेंगी जी 6 बकरियां और 6 बच्चे हैं इनके नीचे। इसी के साथ शाहनवाज को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह जी नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।